हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल ब्यूटीफुल पीपल। तो क्या हाल चाल है आप सभी के। तो आज है डे 3 अपना केरला में, और अभी जैसे उठा मैं ब्रश करने जा रहा हूँ। और आज का शेड्यूल थोड़ा हम लोग का लेट था, इसलिए अभी 9 बज रहे हैं और 10:30 बजे हमको पहुँचना है, तो इसलिए मैं उठ गया। तो अभी फटाफट रेडी होंगे, नाश्ता करेंगे, फिर यहाँ से निकलेंगे क्योंकि आज है अपना लास्ट डे यहाँ पे और कल सुबह अपनी फ़्लाइट है, तो यहाँ से निकल जाएंगे। तो हमारे दिन की शुरुआत हो रही है। ब्रेकफास्ट कार्तिक भाई से है, कमाल का ब्रेकफास्ट खा रहे हैं हम लोग। और आज लास्ट डे है हमारा, और आज हमारा लास्ट डे है। कोशिश पूरी है कि अच्छा निकले काम अपना। अभी एंड का पार्ट हमको शूट करना ऑलमोस्ट, मतलब नबी मेहनत कर रहा है। बहुत हम लोग काफ़ी मेहनत कर रहे, सही बोल रहे। कल का दिन तो काफ़ी हेक्टिक था, तो अभी खाते और फिर यहाँ से निकलेंगे, फिर मैं आपको फर्दर अपडेट करता हूँ। ठीक है, चलो। तो आप लोग सोच रहे होंगे ये पागलों की तरह डांस क्यों कर रहा है। तो बस ऐसे ही यार मन कर दिया, बहुत दिन हो गया मैं खुल के एंजॉय नहीं किया था, तो मैं कोई भी चीज़ मिस नहीं करना चाहता मेरे लाइफ में, क्योंकि बाद में रिग्रेट करने से अच्छा है आप वो चीज़ उस समय पे ही कर दो जब उसकी ज़रूरत हो। यस, और मैं वेट कर रहा हूँ, तो इसीलिए खाली टाइम में मैं सोचा क्या करूँ, तो मैं सोचा कुछ डांस कर लेते हैं। डांस इंडिया डांस। तो फिलहाल हमारा ब्रेकफास्ट हो गया, अभी रूम में मैं वेट कर रहा हूँ, और कार्तिक भाई भी कुछ काम कर रहे, तो इसलिए वेट कर रहा हूँ। और वो होने के बाद अभी निकलेंगे, स्कूल जाएंगे एक हम, वहाँ कुछ स्टोरी शूट करेंगे, फिर वहाँ से कुछ इंटरव्यूज़ हैं, फिर किसी और स्कूल में जाना जहाँ डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है खाने का और पैकेट्स वगैरह। तो वो सब आज का हमारा शेड्यूल है, और वो सब हो जाएगा उसके बाद अपन आज पैकअप हो जाएगा। देखो मेरे खिड़की से पूरा सिटी दिखता है, मतलब यहाँ मेट्रो लाइन है, ये मस्त दिखता है, एक नंबर। Which place? Rajashree School. Yes, Rajashree. So अभी हो रहा है टाइम कितना, 4 बज रहे हैं, और हम हमारे होटल से निकले, हम स्कूल गए, तो स्कूल में पता चला सैटरडे की वजह से स्कूल बंद है, तो हम छोटा सा वहाँ शूट किए, कुछ इंटरव्यूज़ 1-2 लिए, फिर वहाँ से हम आए एक दादी के पास। अम्मा, लेकिन कॉल है अम्मा। तो उन्होंने एक बहुत ही अच्छा स्टोरी सुना, क्योंकि वो वहाँ पे फंस गई थी फ्लड में, और वो 83 ओल्ड 83 साल की है, मतलब 17 साल हो जाएगा तो सेंचुरी लग जाएगा उनका। तो उनका स्टोरी सुन के सच में बहुत अच्छा लगा, मतलब अच्छा फील नहीं हुआ कि ऐसा कुछ हुआ, बट वो स्टोरी में बहुत वो था, बहुत एक्सपीरियंस ले दी थी उनका। वो स्कूल था, तो उसके लिए बहुत बैड फील हो रहा था, तो वही जस्ट शूट करके हम निकल रहे हैं। मैं वो आप लोग को दिखा नहीं सकता, क्योंकि वो जो फिल्म हम शूट कर रहे हैं उसके लिए वो है कार्तिक वाला इंटरव्यू, देन बस वही दूसरे इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं। द होल न्यू एक्सपीरियंस। क्या कहना है, क्या सुनना है। कार्तिक भाई कुछ बोल रहे हैं इसमें, कुछ समथिंग। तो नीचे थोड़ा वो मिलेगा। हाँ, कार्तिक भाई संभाल लिया हमारा कैमरा, ही इज द डायरेक्टर। थोड़ा इंट्रोड्यूस कर दो, कुछ लोग नहीं जानते होंगे आपको। तो मेरा नाम कार्तिक अय्यर है, और मैं एक डायरेक्टर हूँ, फिल्म्स बनाता हूँ, एड्स बनाता हूँ, और हमारे जो नबी भाईजान हैं हमारे साथ, इनकी और मेरी दोस्ती बहुत ही कमाल तरीके से हुई। मैं वक्त का पाबंद इंसान हूँ, और हमारे नबी भाई साहब
पहुँचे ही 3 घंटा लेट। हम दिल्ली में मिले, जबकि हमको एक साथ ट्रैवल करना था। हम ट्रैवल ही कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे मेमोरीज़ हैं और मैं नबी को बहुत अच्छा दोस्त मानता हूँ। और मैंने ये प्रॉमिस किया है कि जब भी मेरा कुछ काम होगा मैं उसको ज़रूर याद करूँगा। इस वक्त पे भी सिर्फ मैं और नबी ट्रैवल कर रहे हैं। केरला में जो हालात हैं, हम थोड़ी देर से पहुँचे हैं फिर भी, लेकिन हम देख पा रहे हैं कि बहुत ही डिफ़िकल्ट सिनारियो है। लोगों से मिलके, लोगों से बात करके हमको पता चल रहा है इन अ वे। और ये हमारे अरुण अटा हैं, अरुण भाईजान, जो हमें सब तरफ गाइड कर रहे हैं। आप देखेंगे हमारे वर्ड्स को पहुंचा रहे हैं। हाँ, ही इज़ अ ट्रांसलेटर, ही इज़ अ मीडिएटर एंड ही इज़ हेल्पिंग अस अ लॉट एंड वी आर thankful to him basically because he understands what we want. ये जानते हैं कि हम क्यों हैं यहाँ पे और क्या करना चाहते हैं। So Arun Atta, you want to say hi? Hi everybody. And बस अभी एक बहुत ही पावरफुल शख्स से मिले हैं जो हमारे राजश्री स्कूल से हम अभी आए हैं, जो बहुत ही पानी में डूब गया था और बहुत कुछ नुकसान हुआ है वहाँ पे। उसकी ओनर थी वो, उन्होंने बनाया है वो अपने मतलब जीवन भर के सेविंग्स बचाकर उन बच्चों के लिए। और वो आज स्कूल पूरा पानी में देखा हमने तो बहुत बुरा लग रहा है। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे कुछ बचा नहीं, अमीर और गरीब ऐसा कुछ। देखते हैं जल्द ही ये जगह वापस अपने पैरों पर आएगा एंड इट विल बी अगेन कॉल्ड गॉड्स ओन कंट्री। बाय। तो अभी जिससे आप लोग मिले वो भाई कार्तिक भाई थे। तो बस शूट चल रहा अच्छा, मतलब लेकिन एक्सपीरियंस भी काफ़ी नया मिल रहा है सच में। और आज हमारा आखिरी दिन है तो इसीलिए मैक्सिमम हम सोच रहे हैं कि go to Ernakulam for 6 and 2 hours. सो फाइनली हम होटल आ चुके थे। तो अभी आपको पता भी नहीं होगा कि कितना बज रहा है। तो अभी सुबह के 5 बज रहा है और मैं होटल आया, वहाँ से शूट किया हम लोगों ने, 2-4 इंटरव्यूज़ और किए। फिर होटल आया, फिर मैं बहुत थक गया था इसलिए कुछ भी व्लॉग नहीं किया। आया, सो गया मैं, फिर खाना खाया, फिर आके सो गया। तो मैं ज़रा भी शूट नहीं किया। तो कल का दिन 3rd डे हम लोग को ज़्यादा था नहीं, क्योंकि हम लोग गए थे जिस स्कूल में वो स्कूल बंद था, क्योंकि सैटरडे और संडे बंद रहता है, तो इसलिए ज़्यादा कुछ मिला नहीं। तो हम एक टीचर का इंटरव्यू लिए, फिर वो जिस घर में फंसी हुई थी वो घर का हम लोग शूट किए। तो और उनका वो घर का लेवल पानी बहुत ऊपर था और घर पे मतलब सब कुछ डिस्ट्रॉय हो चुका था। तो मैंने थोड़ा बहुत कैप्चर किया, वो भी दिखाया होगा या फिर अभी देख लो तुम लोग। और एक 83 साल के एक आंटी के पास गए थे हम लोग, जो कि उस घर में फंसी हुई थी, जो कि चल नहीं सकती थी, एक जगह बैठी थी। तो उन्होंने अपनी स्टोरी बताई थी, तो काफ़ी अच्छा लगा था। मतलब अच्छा क्या लगा था उनकी स्टोरी सुन के, लेकिन जो एक्सपीरियंस था उनका काफ़ी ख़राब था। तो उनका ही स्कूल था वो, तो वो स्कूल से बहुत ज़्यादा लगा था, क्योंकि उनके हस्बैंड और उन दोनों ने ही उसको बनाया था। और समझ लो बच्चे की तरह वो स्कूल, और उनके सामने होकर कोई उनका स्कूल डिस्ट्रॉय हो तो कैसा लगेगा। तो यही सब था। तो फिर रिटर्न आ गए और फिर अभी सुबह 7:30 बजे हमारा फ़्लाइट है और मैं अभी रेडी हो गया। देखो बैग पैक है और ये सब है, इधर बैग है और अभी जस्ट निकलने वाले हैं हम लोग 10 मिनट में यहाँ से। तो इसी के साथ मैं इस व्लॉग को यहीं पे एंड करता हूँ, डे 3 का। तो आई होप आप लोगों ने इस व्लॉग को एंजॉय किया हो। और ज़्यादा मैंने इसको फिल्मी टाइप का नहीं बनाया है, क्योंकि कुछ मैं उतना व्लॉग नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि मेरे कमिटमेंट की वजह से जो मैं शूट के लिए आया हूँ। तो जितना हो सका मैं आप लोगों को दिखाया। और अब यहाँ से स्टार्ट होगा डे 4 का, मतलब केरला टू मुंबई का व्लॉग। तो अगर वो देखना है तो इसके बाद वो व्लॉग आएगा, ठीक है। तो चलो इसी के साथ मैं इस व्लॉग को यहीं पे एंड करता हूँ। आई होप आप लोगों ने इस व्लॉग को एंजॉय किया हो। अगर किया हो मेरा भाई तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। चलो गाइस, बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग।